کہ تاریخ اسلام کا مظلوم ترین کیریکٹر علی ابن ابی طالب کا کیریکٹر, جس کی پوری زندگی خدمت اسلام میں گزری, جس کے بزرگوں نے خدمت اسلام اور خدمت رسول کی, جس کی اولاد نے راہ اسلام میں جان دی, لیکن ان سب باتوں کے باوجود بنی امیہ نے ان کی شان میں بڑی گستاخیاں کی. اور یہ بھی سن لیجئے کہ یہ معجزے سے کم نہیں ہے, یہ معجزے سے کم نہیں ہے کہ آج کچھ لوگ علی علی کر رہے ہیں. یہ بالکل پروردگار کی قدرت کاملہ کا نمونہ ہے کہ جو آپ کبھی کبھی نعرہ حیدری بلند کر دیتے ہیں. اور کیا ہم نے, اس لیے کہ بنی امیہ کے پاس جتنا میڈیا تھا اور جتنے وسائل تھے اور جتنے ذرائع تھے انہوں نے سب علی کے خلاف استعمال کیے. یہ ہے اسلام کی تاریخ کی روح جو میں آپ کو سنا رہا ہوں. اب سنیے کیا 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 انہوں نے. 70 برس, 70 ایئرز, 70 برس, 70 برس بہت ہوتے ہیں. 70 برس میں 3 جنریشن بڑھ کے جوان ہوتی ہیں. 70 برس میں 3 جنریشن بڑھ کے جوان ہوتی ہیں. 70 برس ہر جمعے میں, ہر جماعت میں, ہر ممبر پر, ہر اجتماع میں, جب مقرر و خطیب ممبر پر گیا شان علی میں اس نے گستاخی کی. میں وہ لفظ اپنی زبان سے جاری نہیں کر سکتا کہ کیا کہتے تھے وہ علی کے لیے, لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ کیا کہتے تھے وہ علی کے لیے. اور ہمیام نے وہ کیا کہتے تھے علی کے لیے سب جانتے ہیں. 70 برس تو جو بچہ پیدا ہوا تھا وہ 70 برس کا بڈھا ہو گیا یہی سنتے سنتے. ایک کام یہ ہوا, ابھی دیکھیے کمنٹ اس کے بعد میں کروں گا, پہلے سن لیجئے کیا کیا ہوا. شام کے علاقے میں مولا علی کی زندگی میں جب مولا زندہ تھے اس وقت حکومت نے آدمی اپنے چھوڑے جو اکا دکا آدمیوں کو راستے میں لوٹ لیتے تھے, سرکاری آدمی, گورنمنٹی آدمی, راستہ چلتے مسافر کو سامان لیے جا رہا ہے ایک دو آدمی, انہوں نے آن کے نعرہ لگایا اور کیا اور لوٹ لیا ان کو. وہ کہا ہوشیار ہو جاؤ علی آ گیا. سمجھ میں آیا آپ کی؟ ان کا کون ہو کیا کیا؟ ان کا علی آیا ہے, نکالو سامان رکھو سب. اب وہ سب مار پیٹ کو ان کا سامان لوٹ لیا. اب وہ لوٹے مٹے آئے کیپیٹل میں شام میں, ان کا کیا ہوا؟ اب آدمی لگے ہوئے ہیں سرکاری, پوری سازش ہے. وہ لوٹے مٹے آدمی آئے ہیں تو ان پر آدمی لگے ہوئے ہیں. کیا ہوا بھائی, کیوں اتنے پریشان کیوں؟ کہہ رہے کیا بتائیں, ہم تو زندگی بھر کی کمائی لوٹ گئی, کمائے ہوئے لا رہے تھے راستے میں, وہ علی مل گئے ہم نے لوٹ لیا. کہا اچھا چلو چلو ہم تمہیں حکومت پار لے چلتے ہیں, سرکار سے دلائیں کمپنسیشن. وہاں لائے اس کو دوسرے آفس میں, ان کا اس کو علی نام میں ڈاکو نے لوٹ لیا ہے. ان کا کتنا تمہارا لوٹا گیا ہے, کتنا پیسہ خرچ ہوا ہے تمہارا, کتنا ضائع ہوا, اس نے سب بتایا. اچھا وہ غلط بتا بھی کیسے سکتا ہے, وہ لوٹ کے تو یہی لائے ہیں. ہاں مثلا اب اس نے بتایا کہ بھائی اندازن ہمارا مثلا 1000 درہم کا مال تھا یا 10000 درہم کا مال تھا. انہوں نے دیکھ لیا کہ ہاں یہ صحیح کہہ رہا ہے, 10000 درہم کا مال تھا اس کا. انہوں نے اس کو 10000 درہم دے دیے, کہا لو یہ 10000 درہم لے جاؤ تم. ان کا ارے اللہ آپ کو سلامت رکھے, دیکھیے ایک یہ ہے کہ لوٹے وٹے کو ہمارے واپس کر دیے اور ایک وہ جس نے لوٹ لیے. اور سنیے گا تیسری چیز, یہ چیزیں بچے سن لیں اور یاد رکھے کون سا دور گزر چکا ہے, یہ اس لیے سنا رہا ہوں آپ کو. آئیے تیسری بات سنیے. چھوٹے چھوٹے بچے جیسے یہ بیٹھے ہیں,
ये मोजज़े हैं, ये मोजज़े से हैं सब, वरना हर एक को दुश्मन अली होना चाहिए था। देखिए इन बच्चों को अगर बकरी का बच्चा दे दिए तो बड़े खुश होंगे। बच्चे को एक खास लगाव होता है बकरी के बच्चे से, छोटा सा जानवर होता है, वो तकलीफ भी नहीं रहता है, मतलब कुछ करता भी नहीं, तो बच्चे बड़ी खुशी से बकरी के बच्चे से बहुत खुशी से खेलते हैं। तो अगर इन बच्चों को बकरी के बच्चे बांट दीजिए तो ये दिन भर उससे खेलेंगे। सरकारी आदमी लाके इतने इतने बड़े बच्चों को बकरी के बच्चे दे देते थे, अब वो बच्चा खुश हो गया, दिन भर उससे खेल रहा है। एक दिन दो दिन वो बकरी के बच्चों से खेला, सुनिएगा, उसके बाद सरकारी आदमी ने उसे गायब कर दिया, चुपके से उस बच्चे को इधर उधर खेल में लगा के एक आदमी उस बकरी के बच्चे को पकड़ ले गया, गायब कर दिया। अब वो बच्चा ढूंढ रहा है, रो रहा है कि मेरा बकरी का बच्चा क्या हुआ। अब तीसरा आदमी आया, कहां हमने देखा, अली लिए जा रहे थे यहां से, अली लिए जा रहे थे। अब ये बच्चा जो है ये रोता हुआ अपने घर जाएगा कि अली हमारा बकरी का बच्चा ले गए, अली हमारा बकरी का बच्चा ले गए। अब इसकी माँ, इसके बाप, इसके खानदान वाले सब अली को बुरा कह रहे हैं, अरे कैसा जालिम आदमी है, बच्चा रो रहा है, तड़प रहा है, उसका बकरी का बच्चा ले गए। अब यहां से उठाएंगे एक 3 किलोमीटर दूर किसी और मोहल्ले में जाके वो बच्चा किसी को दे देंगे, बच्चे को। और मयान में ये पूरी साजिश हो रही है ताकि बच्चे, जवान, बूढ़े, देहाती, शहरी, हर इलाके में लोग अली के दुश्मन हों। चुनाचे आप इसका क्लाइमेक्स सुनिए, कलेजा थाम के क्लाइमेक्स सुनिए इसका, कि जब शाम में ये खबर गई कि मौला अली हालत सजदा में मस्जिद में शहीद हो गए, तो शामियों ने यह कमेंट किया उस पर कि यह खबर गलत मालूम होती है, यह खबर झूठी है, इसलिए कि इस खबर में यह जुमला है कि अली मस्जिद में शहीद हो गए। भला अली से मस्जिद का क्या रिश्ता, अली कहां हो, मस्जिद कहां, यह खबर गलत है कि अली, इसलिए कि इस खबर में यह जुमला है कि अली मस्जिद में शहीद हुए हैं। अली मस्जिद की तरफ कहां जाएंगे, अली का मस्जिद में क्या काम है, अली मस्जिद में क्यों कदम रखेंगे भला। गौर हमायात ने यह माहौल था, यह पब्लिक में पैदा किया गया माहौल, रावियों को खरीदा गया कि अली के फजाइल की हदीसें जो हैं वो न बयान करो, उसी के मुकाबले में दूसरों के फजाइल की हदीसें गढ़ के पेश करो। इधर हदीसों की तादाद को घटाया गया, मुफस्सिरीन को खरीदा गया, जो आयतें मदह अली में हैं उनको छिपाओ और दूसरे नाम उसके अंदर लिखो, यहां तक के दुश्मनी है अली इस दर्जा दिलों में बैठी हुई थी कि अगर कोई वाकया बयान कर रहा है कोई आदमी और उसके अंदर अली का नाम भी है तो वो यूं बयान करता है कि फुला फुला था और कुछ आदमी और थे जिनके नाम हम भूल गए, अली का नाम ना आने पाए। गौर हुमायूं ने नामों से तासुब बरता गया, नाम इलाकाई होते हैं, उनका ताल्लुक अब हुआ है मजहब से, पहले नहीं था, लेकिन लोगों ने अपने बच्चों के नाम अली, हसन, हुसैन रखना छोड़े। गौर किया हमने, ऐसे हालात में मेरे मौला का किरदार गुजरा है। मगर अब जहां जहां हजरात हैं जुमला सुने कि जिस तरीके से मेरे मौला ने अपनी जिंदगी में अपने हर दुश्मन को शिकस्त दे के गिराया, उसी तरीके से उनके बाद उनके नाम में हर साजिश को शिकस्त दे के गिराया और अली हर तारीख में आज मौजूद है। Oh!
तरीके से हयात में उनकी दुश्मनों ने उनको घेरा। अमर आया, मरहब आया, अंतर आया, ये आए वो आए, एक से एक सरकश आए और एक से एक जबरदस्त आए, लेकिन अली के सामने आके कोई कामयाब न हो सका। उसी तरीके से शहादत के बाद 1400 बरस हो गए हैं, यह नाम लड़ रहा है, अब शख्सियत नहीं है, अब नाम लड़ रहा है। सारे घेरे डाले बनी उमैया ने, बनी उमैया के बाद बनी अब्बास ने साजिशें की, बनी अब्बास के बाद तुर्को तातार ने साजिशें की, और आज तक ये रेशा दवानियां चल रही हैं, मगर ऐसा लगता है जैसे दरिया को बीच से कोई रोके। देखिए देखिए समझिएगा, एक तो दरिया के साइड में बंद बांधना होते हैं, और एक एक यूं चल रहा है तो यहां पर रोकिए, तो कैसे रोकेगा, नहीं रोक सकता। आप रोज दीवार ऊंची कीजिए, खर्चा बे इंतहा आएगा, और वो पानी तो उधर से आ रहा है ना, लिहाजा रोज पानी बहता जाएगा। साइड में आप दीवार लंबी करते जाइए, पानी भर बहता जाएगा, यहां तक कि एक दिन दीवार की ताकत जवाब देगी। एक दिन ऐसा आएगा कि बंद की दीवार जो है उसकी ताकत जवाब देगी, और जब वो दीवार टूटेगी और पानी का रेला चलेगा तो कोई शेर भी उसके सामने आ जाए तिनके की तरह बह जाएगा। बस यही हमने अली के मामले में देखा कि अब जो दरिया का धारा चला और मुखालिफत की दीवार टूटी तो बनी उमैया का तख्त बह रहा था, बनी अब्बास का ताज बह रहा था, झूठी किताबें बह रही थी, गलत रवायतें, सलावत और मोहम्मद। गौर फरमाइएगा इस मंजिल को, इस मंजिल को गौर कीजिएगा आप, यह हुआ क्या, यह मौजिजा है। यह वो मौजिजे हैं कि जिनको सूरज के पलटने, चांद के दो होने, आग के गुलजार होने और दरिया में रास्ते होने पर यकीन ना आए, दहरिए हो, इतिहास हो, उनको तारीख में ये मौजूदे पढ़वाइए कि पढ़ो। ये शख्स जिसके साथ ये सुलूक हुआ ये कैसे बच गया, और खाली बच नहीं गया, मौजूदा देखिए मैं आपको आंखों से दिखाता हूं मौजूदा। इस्लाम की कोई तारीख रुसवाई बनी उमैया देखिए, शिकस्त बनी अब्बास देखिए, जिल्लत दुश्मनाने अहले बैत देखिए, इस्लाम की कोई तारीख बगैर अली मुकम्मल होती नहीं। इमामों की फहरिस्त में अली, खुलफा की फहरिस्त में अली, सूफियों की फहरिस्त में अली, खतीबों की फहरिस्त में अली, काजियों की फहरिस्त में अली, शजाओं की फहरिस्त में अली, शाहों की फहरिस्त में अली, दरवेशों की फहरिस्त में अली, आलिमों की फहरिस्त में अली, जाहिदों की फहरिस्त में अली, नेकुकारों की फहरिस्त में अली, सहाबियों की फहरिस्त में अली, मासूमों की फहरिस्त में अली, अजीम इंसानों की फहरिस्त में अली, दर जन्नत पर अली, कौसर पर अली, मगफिरत में अली, कब्र में अली, महशर में अली। अब जिसको अली से अदावत हो सीधा जहन्नम में जाए।